बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज हम सिर्फ एक स्प्रिंग की मदद से बाइक के इंजन के साउंड को बिल्कुल साउंड प्रूफ बनाएंगे। ये बाइक हमारे पास आई है। इसमें दोस्तों इंजन के अंदर से इंतहाई खतरनाक आवाज़ आ रही है, तो वो आपको बताएंगे कैसे हम वो आवाज़ ठीक करेंगे और किस तरीके से एक स्प्रिंग लगाकर हम स्प्रिंग की मदद से ये सारा काम करेंगे। तो दोस्तों बिल्कुल यानी कि थोड़े से खर्चे में हम ये आपका काम करके देंगे। तो चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे। चलते हैं दोस्तों अपने टॉपिक की तरफ। अब मैं बाइक स्टार्ट करने लगा हूँ। पहले आपको चेक कराता हूँ आवाज़ कौन सी है जो इंजन के अंदर से आ रही है और फिर कौन सा स्प्रिंग है जो हम इसके अंदर लगाएंगे और बाइक के इंजन के साउंड को बिल्कुल ठीक करेंगे। तो मैं बाइक स्टार्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि कितनी खतरनाक आवाज अंदर से आ रही है। जी तो दोस्तों, आपने देखा है कि कितनी खतरनाक इंजन से आवाज आ रही। तो अब हम किस तरह आवाज को ठीक करेंगे आपको बताते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि वीडियो का आपने स्किप नहीं करना, वीडियो पूरी बात करनी है ताकि जो मैं आपको तरीका बताऊं बिल्कुल बआसानी आपको समझ आ सके। तो सबसे पहले दोस्तों हमने जो है एक 14 नंबर का पाना ले लेना है। उसकी मदद से हमने दोस्तों इसके नीचे एक नट लगाता है। इंजन के नीचे दो तरह के नट होते हैं, एक 17 नंबर का बोल्ट होता है, उससे ऑयल निकलता है। एक हमारा 14 नंबर का नट होता है यानी कि बोल्ट। ये हमने जो है खोलना है। इसके अंदर होता है हमारा टाइमिंग चेन का स्प्रिंग। सिर्फ एक स्प्रिंग लगाएंगे और बाइक को बिल्कुल साउंड प्रूफ बना देंगे। तो ये हम खोल लेंगे दोस्तों। तो जी तो दोस्तों हमने जो है इसका नट ये बोल्ट खोल लिया। तो दोस्तों ये जो हमारा अंदर से ये टेंशनर रॉड होता है, ये सिर्फ इसको टेंशनर स्प्रिंग बोलते हैं। ये देख सकते हैं आप, अगर आप देखें तो ये बिल्कुल बैठ चुका है। आप इसकी पोजीशन चेक करें, ये बिल्कुल बैठ चुका है। इसकी वजह से हमारी जो है इंजन से टाइमिंग चेन जो है आवाज़ करना शुरू हो गई थी। ये हमारा टेंशनर होता है दोस्तों। इसके अंदर से यानी कि स्प्रिंग में इसको धक्का देना होता है और हमारी जो है टाइमिंग चेन इसकी मदद से टाइट होती है। तो अब हम इसके अंदर स्प्रिंग न्यू लगाएंगे। तो जी दोस्तों, हमने जो है क्रॉन लिफान कंपनी के स्प्रिंग हमने ले लिए थे। तो ये स्प्रिंग जो है इसका जेन्युइन स्प्रिंग है। इसमें दोस्तों एक हार्ड स्प्रिंग भी आता है। हार्ड स्प्रिंग आपने हरगिज़ नहीं लगाना, क्योंकि अगर हार्ड स्प्रिंग लगाएंगे तो हमारे जो है वेट के बैरिंग बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो अब मैं आपको फ़र्क दिखाऊं तो आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आ रहा होगा। ये देख सकते हैं दोस्तों कि ये स्प्रिंग जो है हमारा हमने जो अंदर से निकाला ये बिल्कुल बैठ चुका है। ये न्यू स्प्रिंग है। ये हम न्यू लगाएंगे और इसकी मदद से जो है हम दोबारा से इसका साउंड जो है बिल्कुल क्लियर करें। ये आप खुद भी घर में कर सकते हैं, कोई इतना यानी कि मुश्किल काम बिल्कुल भी नहीं है। इसको जो है हमने दोबारा से बोल्ट को टाइट कर देना। तो अभी हम जो है बोल्ट ऐड करके आपको बाइक जो है स्टार्ट करके दिखाते हैं। इंशाल्लाह बाइक जो है हमारी बिल्कुल साउंड प्रूफ हो चुकी है। जी तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है इसका जो स्प्रिंग लगा दिया। बाइक को अब हम करने लगे स्टार्ट। इंशाल्लाह आपको इसका साउंड भी चेक कराते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये छोटा सा स्प्रिंग है। ये मार्केट से बआसानी आपको 20 या 30 रुपए का मिल जाएगा। ये आप खुद घर में भी लगा सकते हैं, किसी मैकेनिक के पास जाने की भी आपको ज़रूरत नहीं। लेकिन ये दो सूरतें होती हैं। बाज़ बाइकों के अंदर जो है ऑयल इंजन में ना हो फिर भी ये आवाज़ आना शुरू हो जाती है। यानी कि हमारा जो इंजन का ऑयल है वो इसको यानी कि स्प्रिंग, तो इसका तो स्प्रिंग खराब था, लेकिन अगर हमारी बाइक के इंजन में ऑयल नहीं होगा तो भी हमारी बाइक जो है इस तरह की आवाज़ पैदा कर देती है। तो आपने पहले चेक ये करना है कि आया कि हमारी बाइक के इंजन के अंदर ऑयल का लेवल पूरा है, उसके बाद आपने स्प्रिंग की तरफ जाना है। तो अभी हम बाइक को स्टार्ट करते हैं और आपको इसका फाइनल रिजल्ट चेक कराते लगा। तो जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह
हमारी बाइक का साउंड जो है बिल्कुल 100% ओके हो चुका है। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम इसी तरह आपके लिए नई नई वीडियो जो है बिल्कुल आसानी वाली और आपके फ़ायदे के लिए वीडियो लाते रहते हैं। तो चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक भी करना है। तो